स क्या हाल है आपके उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे तो आज मैं आपको बना कर खिलाऊँगा देसी चिकन देसी मुर्गी हैं सर्दियों के तोहफे हैं देसी मुर्गी वाह भाई वाह ये मेरे पास एक किलो गोश्त है देसी मुर्गी का ना ठीक है मैंने इसको पहले ही उबाल के रख लिया था थोड़ा सा और इसको ना मैं अब गलने के लिए ना इसमें पानी में रखा ना कुकर में ठीक है मैं आपको दिखाता हूँ क्या, क्या क्या करना है इसके साथ ठीक है और इसको ऐसी कढ़ाई बनानी है ना इसकी कि बस या चाटनी हम सब ने ठीक है देखें ये मैंने कुकर में पानी ले लिया ये चिकन है ना मैं इसको कुकर के अंदर किसमान रह देखें मैंने ऐसे ना डाल दिया एक ये देखें ज़रा इसको छुरी की मदद से ना अलग कर लेंगे क्योंकि ये एक दिन पहले ना मैंने ये फ्रिज में रख दिया था तो एक तो देसी मुर्गी का पता क्या मसला है घर वाली हो तौर पे जो तो ओरिजिनल देसी हो ये दूसरे नहीं ओरिजिनल देसी ओरिजिनल देसी मुर्गी का ये मसला होता है कि ये ना इसका मसला ये होता है कि ओरिजिनल देसी मुर्गी का ना कि ये ना गलती बहुत देर से है ना इसको गलाने के लिए ना इसको कुकर में ये देखें कुकर में ना कुकर में डाला इसको ताकि जल्दी ये प्याज दें मुझे प्याज दे दें आप मुझे थैंक यू ये बारीक बारीक प्याज काट लेने ठीक है तकरीबन दो दो प्याज काट लेते हैं ना तो उसी पानी के अंदर हमने इसको हल कर लेना डाल देना इसमें ये देखें बसमान ये लसन लहसन तकरीबन एक घंटा पूरा ना लसन का एक गंडा पूरा बसमानी देखें अब इस कुकर को मैं ढक दूंगा तकरीबन इसको आधे घंटे पैंतालीस मिनट के लिए मैंने इसको ढक देना तो गाज मैं आपको आधे घंटे पैंतालीस मिनट के बाद मिलता हूँ जब ये गल जाएगा उसके बाद हम कढ़ाई बनाएंगे इन और भी कढ़ाई बनाएंगे मजेदार ये आयलिस में डालना है दो चम्मच ठीक है मुर्गा मैंने उतार लिया ठीक है मुर्गा ये अब इसमें मैंने दो चम्मच कुकिंग डाला दा, है कढ़ाई में और ये टमाटर बस टमाटर मैंने ज़्यादा काटे हैं ठीक है ना टमाटर में तो ग्रेवी बनानी है मैंने अच्छा टमाटर देखें और जो आपको मज़े मददें आज मैंने कढ़ाई के ऐसी कढ़ाई बनाकर दिखाऊंगा आपको आज तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा तरीका ऐसा कढ़ाई बनाने का ठीक है ना ये देखो ये, ये देखें टमाटर गल रहे हैं लेकिन इसमें ना ये देखें ये यखनी का जो पानी है न, ना मैं इसमें थोड़ा सा ऐड कर देता रहा हूँ ताकि ये अच्छे तरीके से गल जाए टमाटर ये देखें ठीक है साफ का ऐड करना बाकी कढ़ाई बने की ना घर वाले ऐसी कढ़ाई ये देखे। गा। देखें, ये मेरे पास लाल मिर्च है ये हल्दी है ये नमक है ये सूखा धनिया है और ये कढ़ाई गोश्त मसाला है ठीक है ये ये दो चम्मच है ये भी दो चम्मच है ये डेढ़ चम्मच है ये एक चम्मच है और ये हंसफ़ाई जायका ठीक है ये इसमें मैं शामिल कर दूंगा ठीक है बसमान देखें माशाल्लाह जो सालन को सबसे मज़ेदार चीज़ बनाती है ना वो उसके मिसाले होते हैं ठीक है मिसालों के बगैर सालन किसी काम का नहीं है अगर उसमें प्रॉपर तरीके से बंदा मिसाले ऐड ना करे ना तो खाना मज़ेदार नहीं बनता ठीक है ये आप याद रखना गाइस ये हमारा मिसाला बनके तैयार हो गया अभी हमने इसमें गोश्त ऐड करने। करना है देखें ये हमने इसमें के अंदर गोश्त ऐड किया देसी मुर्गा क्या ऐड किया देसी मुर्गा ठीक है ना मसाले के अंदर आपने इसको अच्छी तरीके से हल कर लेना ऐसे ठीक है ये देखें ये तो देखें इसकी अभी ग्रेवी बनानी है मैंने ठीक है इसकी क्या करनी है ग्रेवी बनानी है इसकी मैंने अभी इसकी ग्रेवी कम है इसमें मैंने अभी और भी चीज़ें शामिल करनी है वो भी मैं आपको बताता हूँ लाइट ये देखें गाइस माशा माशा हमारा देसी मुर्गा कैसे बहुत बेहतरीन पकड़ा है गाइस इसकी मैंने ग्रेवी को ज़्यादा करने के लिए ना मैंने इसके अंदर क्या शामिल करनी है इसकी ग्रेवी ज़्यादा करने के लिए गाइस इसके अंदर क्या आइटम दही है देखिए एक एक कटोरी दही इसमर ये इससे ना ग्रेवी इससे ग्रेवी ज्यादा बनाना ठीक है ठीक है देख क्या ये यखनी का मसाला है ना यखनी देखिए अब मैं इसको ना ढक्कन रख के ना थोड़ी देर के लिए इसको पकने देता हूँ ठीक है ये देखे ठीक है इसको भी पकने देते हैं ये सिर्फ मैंने चेक करने की खातिर ना व्यूवर्स आपको दिखाने की खातिर मैंने ढका उठाया था इसका फिर से मैं इसको ढक देता हूँ तो तकरीबन तो दस दस मिनट के लिए ना मैं इसको ढकता हूँ नॉर्मल आज पे ठीक है गाइस ये साल पक्के अब तैयार हो चुका है माशा देखो देखो आ आ आखो ले मजे देसी कुकर है घर दे कुकर देखो आ तेरी खैर घर कुकर देसी कुकर घर का कुकड़ देसी आए कुए हाँ। देखो खांगे आए हाँ बस ये सामान बन के तैयार है बस मैं आँच बंद करने लगाऊँ ग्रेवी हल्का हल्का इसका मैंने शोर पर रखा है ज़्यादा खुश सालन भी नहीं खाया जाता ना समझो बात को इसका मैंने हल्का हल्का शोर पर रखा है ठीक है इसमें मैं अपना ये हरी मिर्ची ये देखें काट के मैंने रखी हुई हरी मिर्च ये बिसम है तीखी इसलिए मैंने थोड़ी ली सबसे मेन चीज़ हर चीज़ की शान ये धनिया सब्ज धनिया ये देखें ये वाह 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 माशाल्लाह माशाल्लाह बस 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 अब इसकी आंच में बंद करने लगाऊँ आँच कर दी इसकी मन मैं इसको बिसम ये सब्ज़ धनिया सोने दे अब मैं इसको बिस्मिल्ल आरमान आगे। आगे। ये देखे ये सालन बने आज का क्या बात है मजे कोई स्वाद आने गए आज आ, है अज कोई स्वाद आखो हाँ मैं अपने पुत्र हैदर तरन दियाँगा